के हिराज भगत ने किया गोगे जी महाराज परचो दियो बिंगवारम पे दोषी वार्ता है वह बतावा। तो प्रेमी सिद्धों एक समय के अंदर गए श्री गोगा जी महाराज मन में विचार करियो अरे कि कोई ईशो भगत होए कि जब वो आपनो नाम रटे और आपनो धोपियो शुरू अरे तो किया गोगा जी महाराज ने अपने घोड़े ने श्रृंगार गिरते गांव बिल्ली को ध्यान लगावे। प्रेमी सिद्धों श्री गोकुल जी महाराज की सेवा है जिसकी बिल्ली ही स्टार्ट हो गई है आदूदा तो एक बैठेगा ही यहाँ तो कहे आओ अपना हिराज भगत की वार्ता कहा बोलिए गोगा जी महाराज की जय हो।
दूर में